जय माँ शारदे साथियों, प्रस्तुत है आज आपके सम्मुख सुमित्रानंदन पंत जी की कविता वे आँखें। ये कविता मुख्य रूप से किसानों के व्यक्तिगत और पारिवारिक दुखों को केंद्र में रखकर लिखी गई है। किसानों की समस्या के ऊपर लिखी गई ये कविता है। देखिएगा। अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन। अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन। भरा दूर तक उनमें दारुण दैन्य दुख का नीरव रोदन। वह स्वाधीन किसान रहा, अभिमान भरा आँखों में इसका। छोड़ उसे मझधार आज संसार कगार सदृश बह निकला। छोड़ उसे मझधार आज संसार कगार सदृश बह खिसका। लहराते वे खेत द्रवों में, लहराते वे खेत द्रवों में हुआ बेदखल वह अब जिनसे। हंसती थी उसके जीवन की हरियाली जिसके तृण तृण से। हंसती थी उसके जीवन की हरियाली जिसके तृण तृण से। आँखों ही में घूमा करता, पूरी कविता आँख पर केंद्रित है। आँखों में ही घूमा करता वह उसकी आँखों का तारा। कारकुनों की लाठी से जो गया जवानी में ही मारा। कारकुनों की लाठी से जो गया जवानी में ही मारा। बिका दिया घर द्वार महाजन, बिका दिया घर द्वार महाजन ने न ब्याज की कोड़ी छोड़ी। रह रह आँखों में चुभती वह कुर्क हुई बरधों की जोड़ी। रह रह आँखों में चुभती वह कुर्क हुई बरधों की जोड़ी। उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती। आँखों में नाचा करती उजड़ गई जो सुख की खेती। आँखों में नाचा करती उजड़ गई जो सुख की खेती। बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें आती भर। देख रेख के बिना दुध मुही बिटिया 2 दिन बाद गई मर। एक विपदाग्रस्त किसान की पत्नी और उसकी दूध मुही बच्ची के मरने की पंक्तियां हैं। बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें आती भर। देख रेख के बिना दुध मुही बिटिया 2 दिन बाद गई मर। घर में विधवा रही पतोहू, घर में विधवा रही पतोहू। लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन। पकड़ मंगाया कोतवाल ने डूब कुएं में मरी एक दिन। देखिए, किसान के पुत्र का भी स्वर्गवास हो जाता है और बहू विधवा के रूप में अकेली रहती है और वो भी दुख में एक दिन कुएं में डूब के मर जाती है। खेर पैर की जूती जोरू, खेर पैर की जूती जोरू। न सही एक दूसरी आती। पर जवान लड़के की सुध कर सांप लोटते फटती छाती। पर जवान लड़के की सुध कर सांप लोटते फटती छाती। पिछले सुख की स्मृति आँखों में,
पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती। तुरत शून्य में गड़ वह चितवन, तीखी नोक सदृश बन जाती। तुरत शून्य में गड़ वह चितवन, तीखी नोक सदृश बन जाती।